welcome to our first ever vlog. So yeah, alright vlog alright. So finally हम लोग जा रहे हैं हमारी यूनिवर्सिटी ऑफ द वीक एंड यू माइट बी थिंकिंग कि ये कुर्ता क्यों पहना है. सो इट्स जस्ट बिकॉज कि आज हमारे NSS का प्रोग्राम है where we would be going to the rural areas mostly and creating an awareness on the World Conservation Day. So just stay tuned और आगे देखते रहिए. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. नीचे ध्यान रखो बेन, इधर पर्दे होंगे ना तो उधर वांदे पर्दे आएंगे. गर्मी में चलना पड़ रहा है. कैसी नर्वसनेस है? क्या? नर्वसनेस कैसी है? नर्वसनेस बहुत है यार. और एक्साइटमेंट जा रहा पड़ रहा है. एक्साइटमेंट लेवल कैसा है? एक्साइटमेंट भी है लेकिन उससे ज़्यादा नर्वसनेस है कि धूप में जाना पड़ रहा है. कट रहा है अभी तो हमारा भी और रास्ते का भी. कई गंदो. Why are you running? Why are you running? अनेश अरे हम जो चलने लगे रास्ते नहीं चल रहे, सिर्फ हम ही चल रहे हैं. अरे हम जो चलने लगे हैं ये रास्ते. लिरिक्स समझो, इसकी फीलिंग समझो. कवि का तात्पर्य ये है कि जो रास्ते है हाँ आगे का थोड़ा गलत है. आगे का नहीं. हो जाए हम. किसके साथ किसके साथ ए झरना कैसे नर्वसनेस है? Now that's not a good question to ask before speech. अच्छा. सबकी आज फटी पड़ी है. आज World जो Nature परफॉर्म करने वाला है Conservation वो Day है. आज World Nature Conservation Day. विश्व प्रकृति संरक्षण दिवस. 2 दिन लगे इसको ये सीखने में. सिर्फ ये 4 शब्द सीखने में 2 दिन लगे. गुजरात यूनिवर्सिटी में यही मिलता है. क्या बोला? गुजरात में भाई सॉरी देखा यही मिलता है. गांधीनगर यूनिवर्सिटी में यही मिलता है भाई. 1 साल हो गया. एक से एक आइटम भरे हैं. नाम नहीं पता है. अबे हमको एक देखो इन्हें ये है ओस की बूंदे खो ना जाए ये झरना जमीन पर. ओ अनिश ऑल द बेस्ट. ऑल द बेस्ट टू यू. All the best, Jana. All the best. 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 Guys, all the best. Feast bump. अबे कट नहीं भाई. एकदम ऊंचा आवाज लेके आना. आखा गाना बहुत बड़ी बराबर.